Very good morning, students. Yes. So I hope you all have practiced till now whatever we have learned. Yes. So a quick recap about what all sounds we learned. We have learned CH, we have learned SH, we have learned TCH diagraph. These all are diagraphs. And then what did we learn? We learned sentences, right? Correct? So we will be learning now. Today what we will be learning is WH. Okay? We'll be learning WH. So what is this? Ch. Ch. And this one is sh. Not sh. कोई भी इसको श नहीं बोलेगा, सिर्फ sh. sh. ऐसे बोलोगे है तो आधा sh. Okay? This one is ch. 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 And this one also is ch. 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 Because it will rules मैंने बता दिया है आपको कहाँ पर आएगा. Okay, now this one, and we learned even th sound, right? Th sound which says th and the, correct? Yes. So now we will be learning wh. Now wh sounds, two sounds, one is w and one is h. w w w h h h. तो कब वह निकालता है, कब ह निकालता है, अभी देखेंगे. Okay, clear? So the first one will go. कितना है? ये डायग्राफ हो गया. वह एन वेन क्या हो गया? वेन. कब हिंदी में वेन आर यू कमिंग ऐसा बोलते हैं ना. वेन वेन. नेक्स्ट. ऑलरेडी ये वर्ड पढ़ चुके हैं हम जब हम कुकिंग का पढ़ रहे थे. विप या विस्क करके पढ़ा था हमने. विप. वह इसक विस्क. विप ये सॉरी विप विस्क. ओके. यस. फोर्थ वन ये अभी पढ़िए. मैं पढ़ने से पहले आप पढ़िए. ये क्या है? क्या है? विस्पर. वह इट्स विस्पर. विस्पर. विस्पर यानी कि कान में आके धीरे से बात करना. या तो किसी को सुनाई नहीं दे करके मैं धीरे आवाज में बात करने को विस्पर बोलते हैं. बच्चा सो रहा है, विस्पर करके बात करो करके हम बोल सकते हैं. तो विस्पर. वह यहाँ पे देखिए दो डायग्राफ आ रहे हैं. अभी च लास्ट में आ रहा है. देखिए कहाँ पे? वह इच विच. वह इच विच. बोर्ड दिख रहा है? ऑल राइट. यस अभी दिख रहा है. यस शैल वी गो टू द नेक्स्ट. वह ए द. यहाँ पे क्या आया साउंड? द द. वह ए द. वेदर वेदर वेदर. थर नहीं बोलते. वेदर वेदर. ओके. Now I will tell you where it is making her sound. यहाँ पर एक्साइट वर्ड लिख लीजिए. अभी हमको ये मालूम है एट है. एट के आगे हम वर्ड डालेंगे तो क्या हो जाएगा? वैट हो जाएगा. तो ये इसलिए इसको वॉट ही पढ़ेगा. तो WHAT वॉट ऐसे करके आप साउंड्स नहीं पढ़ोगे. इसको ट्रिकी वर्ड में लिख लीजिए. ट्रिकी वर्ड में लिख लीजिए. या तो वैट, ये वैट बन जाएगा. वह एट वैट बन जाएगा. इसीलिए इसको साउंड करके नहीं पढ़ सकते हैं. WHAT वॉट पढ़ना है. वॉट वॉट. क्लियर? Shall I proceed next?
ये ट्रिकी वर्ड मैंने बताया था आपको, किताब के पीछे से आप खोल के लाइन से नंबर। आज अभी तक कितने ट्रिकी वर्ड सीखे हैं हमने? फर्स्ट क्लास में 5 सीखा था, उसके बाद में 7, और आज 1 सीखे हो, तो कुल मिला के कितने हो गए? आपको सबको सबने लिखा है साइट वर्ड्स? यस, 13 साइट वर्ड्स आपके पास होना चाहिए, करेक्ट। अभी 13 साइट वर्ड्स का लास्ट में स्पेलिंग पूछूंगी आपसे, बराबर बताना है आपको, ठीक है? तो अभी जाएंगे हम लोग ह के साउंड पर। यहाँ पे देखिए, ह यहाँ पे क्या है? डब्ल्यू साइलेंट हो रहा है, ऐसे भी याद रख सकते हो, या तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि डब्ल्यू जो है ह का साउंड निकाल रहा है, ह ऊ ऊम, और ओ क्या है? ऊ का साउंड निकल रहा है। ओके, हुम, हुम, किसको दिया? हुम, हुम, हुम। हु भी जो है, हु, यहाँ भी ओ जो है अ का साउंड नहीं निकल रहा है, आ का साउंड नहीं निकल रहा है। ओके, यहाँ पर ये साउंड निकल रहा है, ऊ, ऊ। क्लियर? अभी और एक वर्ड है, लिख लीजिए, मैं आपको उसका रूल बाद में अभी समझाऊंगी थोड़ी देर में। ह ओ, ओल, ये यहाँ पर ओ जो है उसका नाम ही बोल रहा है, ह ओ, ओ बोल रहा है, देखिए यहाँ पर। और ये ई जो है कुछ नहीं बोल रहा है, ये साइलेंट है। मैं इसका आपको बताऊंगी अभी आज। ह ओल, ओल, तो यहाँ पे कितना साउंड निकल रहा है? ये एक हो, ह है, ये ओ है, हो, ल, ह ओल। ये कुछ भी नहीं बोल रहा है, ऐसा ही है। वो क्यों ऐसा है मैं अभी समझाने वाली हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है आज, ध्यान से सुनिएगा। ह ओल, खोल, यहाँ पर ए ओ ने क्यों अपना नाम बोला, साउंड नहीं बोला करके, अभी हम जानने वाले हैं थोड़ी देर में। किसको इसके बारे में ऑलरेडी पता है? किसको पता है ऑलरेडी तो हाँ बोलिए, नहीं पता है तो सीखना है बोलिए। आई वॉन्ट टू लर्न, ऐसे बोलिए। आई वॉन्ट टू लर्न, वांट टू लर्न, यस, सीखना है सबको। आई वॉन्ट, देखिए मैंने जो सोचा, वॉन्ट, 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 आपने सही पकड़ा, मगर जो साउंड के हिसाब से अ ही डालते हैं। सही पकड़ा किसने? नाम प्रीति, यस। आई वॉन्ट, वॉन्ट में अ का साउंड सुनाई दे रहा है, वॉन्ट, ये वॉन्ट हो गया, मगर यहाँ पे वॉन्ट, वॉन्ट का स्पेलिंग ये ही सही है। ओके, गुड गुड, आप लोग साउंड पकड़ के लिख रहे हो, वेरी गुड। आई वॉन्ट टू लर्न, ये साउंड, ये स्पेलिंग आएगा, वॉन्ट, वॉन्ट, want नहीं बोलते हैं, ये want मीन्स नहीं सीखना है, want, I want to do it next time, want, want, okay, yes, very good, okay, so we'll go to this। अभी इसका हम ph साउंड भी खत्म करेंगे, फिर ये इसको क्या साउंड पता है? फ, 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 ओके, फ साउंड होता है। जैसे कि मान लीजिए मैंने ग, र, आ, फ, ये अलग से है तो प निकलता है, ये अलग से है तो ह निकलता है, मगर ये डायग्राफ होने की वजह से ये फ, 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 फ बोल सकते हैं, फ नहीं, फ। सो ग्राफ, फ, ये क्या है? फ बन गया, ग, र, एफ, ग्राफ, ग्राफ, ए, एल, फ, ए, वेट, देखिए कैसा है, ए, एल, फ, अल्फा, अल्फा, बेट, बेट, अल्फाबेट, अल्फाबेट, ओके।
इतना बड़ा अक्षर है, इतना बड़ा वर्ड है, शब्द है, हमने अभी जोड़ के पढ़ा। देखिए आपके सामने एल, एल हो गया, ये फ हो गया, अल्फ, अल्फा बेट, बेट। ऐसे धीरे धीरे करके जोड़िए, सब साथ में साउंड करके। देखिए अल्फ, एब, एट, ऐसे करोगे तो नहीं पढ़ना आएगा। एक एक करके साथ साथ में जोड़िए। एल, एल्फ, अल्फा, अल्फा, अल्फाबेट, अल्फाबेट, ऐसे पढ़ने का। ओके। ड, डॉल, इन, ड, ऑल, डॉल, इन, डॉल्फिन, ड, ऑल, डॉल्फिन, डॉल्फिन। ठीक है, तो ये ही अभी फ हो गया। तो अभी ये सब जो है डायग्राफ जो है एच के साथ, जो भी डायग्राफ है आज कंप्लीट हो गए हैं। ओके, जो भी है सी के साथ एच आएगा तो च बन गया, टी सी एच, त, व या ह, और फ, फ, फ। ओके, सब हो गए, ये सब हो गया। इसमें एक ही जो है ट्राइग्राफ है, बाकी सब ट्राइग्राफ है, और ये बाकी सब डायग्राफ है। क्लियर? और भी ट्राइग्राफ हम सीखने वाले हैं धीरे धीरे। ठीक है, मैं नेक्स्ट पे जाती हूँ। अभी आपको जो मैंने बताया था वो हुस में क्या हो रहा है अभी बताऊंगी आपको। हम लोग आज मैजिक सीखने वाले हैं। किसकी मैजिक सीखने वाले हैं? मैजिक ई के बारे में सीखने वाले हैं। मैजिक ई के बारे में जादू सीख रहे हैं, ई की जादू सीखने वाले हैं। तो पहला जादू देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लिख रही हूँ। ये क्या बन गया? क्या है? क्या है बच्चों? क, आ, प, कैप, बराबर। ये सिंगल साउंड से क है, ये आ है। अभी इसको ही मैं यहाँ पर एक ई लगा देती हूँ। ये क्या बन गया? इसको कैसे पढ़ोगे? क, आप, ऐसे पढ़ोगे? क, आप, कैपा आ। इसको ऐसे पढ़ोगे? कैपा आ। कैसे पढ़ोगे? इसको कैपा आ करके नहीं पढ़ते हैं। कैसे पढ़ते हैं? तो केप पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? केप। ओके, क्यों केप पढ़ेंगे इसको? क्योंकि यहाँ पर जो ई है उसका जो जादू है, ये दो वॉवल्स आ रहे हैं, देखिए ध्यान से। ये वाउल्स हैं, बराबर। जब भी दो वावल, जो वाउल्स हैं, जो स्वर हैं, ये दो वावल है, यहाँ पर क्या क्या वावल है? ए और ई है, दोनों साथ में चल रहे हैं, तब क्या होता है? ये जो ई अपना जादू इसके ऊपर डाल देता है, और वो खुद चुप बैठता है, कुछ बोलता नहीं है, ना स्वर निकालता है, ना अपना नाम बोलता है, बस चुप बैठ जाता है। और इसको बोलता है कि चलो भाई अपना नाम लो, अपना साउंड मत निकालो। क्या निकालने को बोलता है? कि अपना नेम बोलो, साउंड मत रहे बोलना, क्योंकि मैं तो चुप हूं ना, तो तुम भी साउंड मत निकालो, तुम तो अपना नाम ही बोलो अभी। ऐसे देखिए, अभी वो पढ़ के देखिए। ए का नाम क्या है? ए है ना, उसका साउंड ए है ना, तो क, ए, प। और ई क्या है? चुप बैठा है, उसका कोई साउंड नहीं निकलेगा। क, ए, प, केप, बराबर। बराबर, वेरी गुड। हिंदी में केप, बेबी शाह जी, वेरी गुड। आपने पकड़ लिया केप बोलने का इसको। इसको क, ऐप, कैप, नहीं पढ़ने का। ज्यादातर वर्ड्स में, ज्यादातर, मैं नहीं बोल रही सब वर्ड्स में, ज्यादातर एक्सेप्शंस बहुत होते हैं, मगर आपने अगर ऐसे रूल्स के साथ पढ़ा था फटाफट पढ़ लोगे। तो ज्यादातर वर्ड्स में जहां पे दो वॉवल साथ में भी आते हैं, तो साथ में भी आते हैं, तो पहला वाला उसका नाम बोलता है, दूसरा वाला चुप रहता है। ओके, वो रूल याद रख लीजिए। अभी हम लिखेंगे, देखिए वापस। अभी ये क्या हो गया? ये तो कैन हो गया, है ना। अभी हम इसमें ई जोड़ेंगे, तो क्या बन गया?
अभी क्या पढ़ोगे, इसको ए नहीं पढ़ोगे। पहला शब्द में क्या है, इसने ए साउंड निकला, क एन, कैन, कैन माने मैं कर सकता हूं। अभी यहाँ पर ई डालेंगे तो केन, शुगर केन लिखोगे ना तो केन बन गया ना, क्योंकि ई ने क्या किया, अपना जादू इस पर डाला और इसको क्या बोला, अपना नाम निकालो। ओके, नेम ही बोलो। ओके, तो ऐसा बोले, या तो ऐसे याद रख लीजिए, ई को स्टार कर दीजिए, ताकि ई ने अपना जादू निकाला इसके ऊपर, तो इसने इसको किया। ओके, केन बन गया, कैन बन गया केन। तो आपको लिखना है तो ऐसे लिख लीजिए, कैन केन, कैन केन, तो आपको ये याद आ जाएगा। साथ साथ से पढ़ेंगे तो डिफरेंस मालूम है। ये ही जो ए है, यहाँ पर ए बोल रहा है, यहाँ पर ए बोल रहा है। ओके, ऑलरेडी हम एक वर्ड सीखा था ना हमने, ये देखिए, अब ये है, ये ऑलरेडी हमको मालूम है। मैंने जब एस एच वर्ड दिया आपको, ये वर्ड क्यों नहीं दिया, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, दो वावल्स आ रहे हैं, तो क्या बोलने का, श, इसको क्या बोलने का, आ नहीं बोलना, क्या बोलने का, श एड, शेड, ड, बस उतना ही, शेड, शेड यानी छाया। ओके, मैं शेड के नीचे खड़ा हूं, तो यहाँ पे इसने क्या किया, ई ने उसका जादू इसके ऊपर डाला, तो इसने शेड नहीं, शैड नहीं है वो, शेड है। इसलिए जब एस एच वर्ड्स में आपने देखा होगा, कभी कभी जो वर्ड्स है मैंने नहीं दिए होंगे जहां पे दो वावल्स हैं, हमने सिर्फ अभी तक जो भी वर्ड्स किए हैं उसमें एक वावल ही रहेगा। आप ध्यान देगा तो पेज घुमा के देखिए, सब में आपको मोस्टली एक वावल ही मिला होगा, जो भी वर्ड्स अभी तक हमने सीखे हैं। ओके, मैंने ये वर्ड सब नहीं दिया होगा आपको, देखिए, च, एस, एस, चेस, च में जाके देखिए मैंने ये वर्ड नहीं दिया होगा, श में जाके देखिए मैंने नहीं दिया होगा, क्योंकि हमको ये रूल सीखना था। ओके, क्लियर। अभी इस पर आते हैं हम लोग। ओके, तो फिर अभी म एन, ये क्या हुआ, म एन, ये तीन साउंड हो गए। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर क्या हो गया, मेन बन जाएगा, क्या बन जाएगा, म एन, मेन, मेन क्यों बनेगा, क्योंकि ई ने उसका मैजिक इसके ऊपर डाला। तो मेन यानी कि जो दाढ़ी होती है ना, ये लायन का जो दाढ़ी होता है, ऐसे ऐसे दाढ़ी होता है ना लायन का, उसको मेन बोलते हैं, मेन। ये देखिए, हैट, हैट बन गया, क्या बनेगा बोलिए, टाइप कीजिए हिंदी में, मैं देखूं, हैट क्या बनेगा, अगर ई डालेंगे तो क्या बनेगा, हेट बन जाएगा, लव एंड हेट, हेट घृणा करने का, नफरत, हेट। क्या यहाँ पर तीन साउंड है, यहाँ पर ह, एट, इसका मैजिक डाल रहा है इसके ऊपर, हेट, ट, हेत नहीं बेबी शाजी, ट, ट डालिए। ओके, वेरी गुड, वेरी गुड। ये देखिए, अभी हम ये ए वबल के साथ किया था, अभी हम ई वबल के साथ ट्राई करेंगे। ये देखिए, प, इन, ये हो गया पिन, क्या हो जाएगा दूसरा, पाइन, प, आइन, पाइन। क्लियर, समझ में आ रहा है, किसी को डाउट है इस पे तो मैं वापस रिपीट करती हूँ, डाउट है तो डाउट करके टाइप कीजिए। डाउट का स्पेलिंग क्या है, DOUBT, बी साइलेंट है उसमें, वो भी हम सीखेंगे ये क्या है, क्यों क्यों उसका स्पेलिंग डाउट बोलते हैं। अगर डाउट है तो डाउट टाइप कीजिए, बाकी कुछ नहीं है तो कुछ टाइप करने की जरूरत नहीं है। ये मैं रब करूं, समझ में आ गया आपको। वेन, इसको कैसे सीखोगे आप, रूल लिख लीजिए, रूल लिख लीजिए, when two vowels are walking, the first one does the talking,
जब दो वावल साथ में चल रहे हैं तो पहला वाला बोलेगा टॉकिंग। टॉकिंग क्या बोलेगा? ब्रैकेट में नेम लिख लीजिए। एंड द सेकेंड वन इज साइलेंट। सेकेंड वन क्या है? या तो फिर ऐसे भी याद रख सकते हैं, क्योंकि ये जो है दो वावल्स आते हैं साथ में, तो ऐसा ही होता है मोस्टली कि पहला वाला उसका नाम बोलता है, दूसरा वाला चुप रहता है। या तो फिर आप मैजिक ई करके भी याद रख सकते हो। कोई भी जब भी ई लास्ट में देखा तो उसका साउंड मत निकालिए। ओके, उसको आगे देखिए, ई लास्ट में आ गया तो होशियार हो जाने का। आगे क्या है? एक कॉन्सोनेंट के आगे वावल है क्या देखो। अगर है तो फिर उसका साउंड मत निकालो, सीधा उसका नाम दे दो। क्लियर? अगला शब्द जाए, लिख लिया रूल। सिक्स्थ वन, फिन। फिन क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा अगर ई डालेंगे तो? फाइन। आई एम फाइन बोलते हो ना, तो आई इस देखे, आई इसने यहाँ उसका नाम बोला आई करके, ई करके नहीं। यहाँ पे एक न फिन हो रहा है, यहाँ पे क्या हो जाए? आइन। फाइन। आई बोल रहा है, देखिए फाइन। यस आई एम फाइन, थैंक यू, ऐसे बोलते हो ना जब कोई पूछता है हाउ आर यू, हाउ आर यू डूइंग, होप यू आर गुड। ऐसे कोई पूछता है आई एम गुड बोल सकते हो, या आई एम फाइन, आई एम डूइंग ग्रेट। सो यू कैन से ऑल दीज आंसर। किसी ने कुछ वैसे कैसे हो पूछा तो बहुत सारे ऐसे आंसर्स दे सकते हो। आई एम गुड, आई एम डूइंग ग्रेट, आई एम फाइन। ओके, ऑल गुड भी बोल सकते हो। हाउ अबाउट यू, वापस आप पूछ सकते हो हाउ अबाउट यू। नेक्स्ट, ये देखिए वह इन, वह इन विन। इसको क्या बना देंगे हम? ई क्या बना दे रहा है? दो वाल है, आइन, वाइन बन गया, देखिए वाइन। क्लियर? वाइन। ह इड, हिड, ह इड, हिड। यहां पर क्या बन गया? ह आइड, हाइड। यहाँ पर डॉट्स रखिए ताकि आपको मालूम पड़े कि इसका साउंड है और यहाँ पर ये नाम बोल रहा है। ह आइड, हाइड। ओके, नेक्स्ट, ह ऑप, हॉप। हॉप क्या बन जाएगा? मैंने अभी बताया था, होप यू आर डूइंग गुड। होप, ओ बोल रहा है, देखिए यहाँ पर उसका नाम बोल रहा है होप, ऑप, हॉप। हमने ए ववल के साथ देखा, ई ववल के साथ देखा, और अभी अ ववल के साथ देख रहे हैं। ओके, ऑप, कॉप। हॉप यानी लंगड़ा के जब चलते हॉप करते हैं। ओके, हॉप। कॉप यानी पुलिस को कॉप बोलते हैं, कॉप। कॉप बन गया कोप, ओप, कोप। ओके, क्लियर? कोप। 10 वर्ड्स किया है, हम और ज्यादा वर्ड्स करेंगे इसके ऊपर। आप भी लिख के आइए ऐसे मैजिक की वाले वर्ड्स, आपको क्या क्या एस एच में मैंने क्या क्या छोड़ दिया था ना, नहीं दिखाया क्योंकि रूल जब तक नहीं मालूम था आपको। तो अभी एस एच में, सी एच में हमने डायग्राफ डायग्राफ सीखा था ना। तो सी एच टी एच में हमने कौन से वर्ड्स ऐसे ई में लास्ट में एंड होने वाले वर्ड्स छोड़ दिए थे। वो आप क्या करोगे? आप ध्यान से सोच के लिख के आओगे। जैसे मैंने अभी बताया था ना आपको, शेड लिख के, चेस लिख के, वैसे एस एच और सी एच में वो सिर्फ करोगे आप। ध्यान में रखिए, एस एच सी एच टी एच वर्ड्स क्या है, उसको ऐसे दो वॉवल्स वाला वर्ड लिखोगे। मैंने सिर्फ आपको
अभी तक मोस्टली हमने जो भी किया है सीवीसी पैटर्न में किया है। सीवीसी पैटर्न माने क्या है? कॉन्सोनेंट, वाउल, कॉन्सोनेंट, इसको सीवीसी पैटर्न बोलते हैं। क्या पैटर्न बोलते हैं? सीवीसी पैटर्न। बच्चों को पहला सीवीसी पैटर्न में ही सिखाते हैं, क्योंकि एक कॉन्सोनेंट होता है, एक वाउल होता है, एक कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट क्या, जैसे कि ये कै, ए, ट, इसमें ये क्या है? ये दोनों कॉन्सोनेंट है और ये जो है वाउल है। ओके, तो अभी आप कैसे पैटर्न में लिखोगे? दो, एक, अभी ये क्या पैटर्न में है बच्चों? ये क्या पैटर्न में है? ये कॉन्सोनेंट है, वाउल है, कॉन्सोनेंट है, वाउल है। सीवी सीवी पैटर्न में लिखोगे आप। ओके, क्लियर? Shall I, you all are able to understand, right? Shall I conclude the class? Yes. If you all are able to understand clearly, give me a thumbs up. Yes. Good. Lot of them yes करके बता रहे हैं। कुछ डाउट्स है तो ज्योति कुमारी जी? यस, कुछ बोलना चाह रहे हैं मैम करके टाइप किया है आपने। यस मैम, ओके वेरी गुड। यस मैम बोलना चाह रहे हैं, ओके वेरी गुड। सबने बोला है, तुम सब बोला है, ठीक है, क्लियर। आज कोई कॉन्वर्सेशन बताना चाहेगा? बताना चाहेगा तो हाँ बोलिए। कौन बात करना चाह रहा है? हैंड रेज कीजिए तो मैं उनको अनम्यूट कराऊंगी, क्योंकि सबको अनम्यूट करने से क्या होता है ना, फिर बहुत आवाज आने लगती है। आप लोग अनम्यूट करके पास पास में लोग बातें करते रहते हैं। कोई बताना चाहेगा आज अपने बारे में, इंट्रोडक्शन कराना चाहेगा तो बोलिए, हैंड रेज कीजिए। शर्माना नहीं है हमको, हमको सीखना है तो बोलना है, जब हम सीख सकते हैं। क्लियर? ओके, आप नहीं बोलोगे तो आप ही नहीं सीख पाओगे, ठीक है? ओके, कोई बात नहीं है। तो आज होमवर्क करके आइए। आज के लिए इतना ही। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद। थैंक यू।